मित्रों नमस्कार। 10 अक्टूबर से टाइपिंग शुरू होने वाली है हाई कोर्ट वालों की। तो आप लोग एक बार देख लेना। जो कोड्स हैं, कोड्स जब आ जाते हैं बीच बीच में तो वहाँ पे दिक्कत आती है। तो सबसे पहले आप इंडिया टाइपिंग यहाँ पे देख लीजिए, indiatyping.com खोल लेना। उसमें टाइपिंग टिप्स, ठीक है, टाइपिंग टिप्स में जाना और कुर्ती देव कैरेक्टर कोड्स वाले में जाना, ठीक है। क्योंकि कुर्ती देव में ही आएगी वहाँ पे टाइपिंग करने के लिए। तो कुर्ती देव कैरेक्टर कोड्स में जाना आप। और यहाँ पे आपको कोड्स मिल जाएंगे, क्योंकि दोस्तों कोड्स में बहुत ज़्यादा दिक्कत आती है। कोड्स आपको याद होने बहुत ज़्यादा ज़रूरी है। ये देखोगे आप Alt 033, ठीक है। जो हमारा पेट पड़ा सा वाला आता है Alt 034 से आता है। जो हमारा रू आता है, रू भी 2 टाइप के हैं, ठीक है। एक तो ये सिंपल रू है और एक जिसमें ऊ की मात्रा वाला आता है। तो ये आता है Alt 035 से। Alt 041 में ये है, ठीक है। तो इसमें आपको सारे के सारे कोड मिल जाएंगे, आपको सारे के सारे कोड मिल जाएंगे। जैसे कि आपको लिखना है ये दृश्य, दृश्य आ सकता है लिखने के लिए। तो Alt 0150, ऑल्ट के साथ आपने 0150 प्रेस करना है। ये कोड है किसका? दृश्य वाले का। ये आ जाएगा कृत, ठीक है, कृत वाले के लिए Alt 0151। तो इस तरह के कोड आप आपसे देख सकते हैं। देखिए उत्तराखंड लिखना हो तो उत्तराखंड में ता आधार आता है, तो Alt 0159, ठीक है दोस्तों, Alt 0159। उसके बाद Alt 161, जो हम ओम लिखते हैं, ओम के ऊपर के बिंदु लगाते हैं जो, वो वाले उसके लिए है ये खा, खा के नीचे रा, ठीक है। तो ये आएगा Alt 0163 से। तो दोस्तों ऐसे ही सभी कोड आपको यहाँ मिल जाएंगे। ये वीडियो इसीलिए बनाई गई है कि आपको कोड मिल पाए। Alt 0224 से हृदय वाला, ठीक है, Alt 0225 से ये दूसरा हराश वाला। तो आप यहाँ सब देख सकते हैं आराम से। ये जो हम लिखते हैं उक्त, ठीक है ना, उक्त, उक्त श्रेणी में ये है या नहीं। तो उक्त लिखने के लिए 0228। जब आप वहाँ पे कोई अगर लिखने के लिए आ जाए कि डॉक्टर, डॉक्टर करके उपाधि कोई आ जाए, तो डॉक्टर क्या कर जीरो से लगाते हैं, वो Alt 0229 से। द्रव के लिए Alt 0230, ठीक है। प्रश्न लिखना हो तो Alt 0231। तो इस तरह से आपको सारे कोड मिल जाएंगे। ये कहाँ पे मिलेंगे एक बार दोबारा देख लो, कंफ्यूज मत होना। इंडिया टाइपिंग वाले में जाना, ठीक है, indiatyping.com खोले ना, वहाँ मिल जाएंगे आपको। यहाँ से कुर्ती देव कैरेक्टर कोड, ठीक है, यहाँ आपको सारे कोड मिल जाएंगे, ये देखो। और अगर आपको टाइपिंग टेस्ट देना है तो टाइपिंग टेस्ट के लिए यहाँ जाना। हिंदी टाइपिंग टेस्ट में नहीं जाना, सीधा नीचे वाले में आना, कुर्ती देव वाले में, ठीक है। इस वाले में आना, आपको टाइपिंग टेस्ट मिल जाएंगे यहाँ पे। यहाँ पे आप नेम फिल करोगे, यहाँ टाइम डाल देना 10 मिनट। यहाँ से पेसेज सेलेक्ट कर लेना 1000 और यहाँ से स्टार्ट टाइपिंग कर देना। जैसे मैंने लिख लिया ए, ठीक है, स्टार्ट टाइपिंग कर देता हूँ, ये देखो। तो यहाँ पे आप आराम से टाइपिंग भी कर सकते हो और आपकी एक्यूरेसी सब कुछ यहाँ बता देगा वो। तो दोस्तों धन्यवाद। मेरे चैनल है एग्जाम प्रिपरेशन, चैनल को सब्सक्राइब कर देना, वीडियो को लाइक और शेयर कर देना। और जो कोड्स हैं उन्हें आप देख लेना। और 10 अक्टूबर से टाइपिंग शुरू हो जाएगी, तो सभी लोग ढंग से टाइपिंग करके जाओ, ठीक है। 25 से ऊपर की स्पीड निकालना, तो सिलेक्शन आपका पक्का है। धन्यवाद दोस्तों।